ठीक, ये है हमारा कीबोर्ड। ठीक, और जो अभी तक हम लोग काम किए हैं उसके हिसाब से कैप्स लॉक, शिफ्ट, स्पेस, एंटर और बैक स्पेस, ये 5 बटन का इस्तेमाल आप लोगों ने किया और बहुत अच्छे से किया। करेक्ट? ठीक है ना? ठीक, और इसमें थोड़ा सा इस्तेमाल आपने टैब का भी किया। ठीक हो गया? ठीक है ना? आज जो है हम पूरे बटन का रिव्यू करेंगे, पूरा बटन आपको सिखाएंगे। ठीक है ना? ओके, चलिए। तो सबसे पहला काम क्या है कि सपोज करिए कि आपने गलती से यहाँ पे आपका क्लिक हो गया या फिर आपने Ctrl+O प्रेस कर दिया गलती से, फॉर एग्जाम्पल। ठीक, गलती से कर दिया। अब आपके पास माउस नहीं है। अगर माउस होता तो आप सीधा इस पर क्लोज मार देते, काम खत्म हो जाता, क्योंकि ये तो इसका तो हमको काम करना है नहीं, ये तो गलती से ओपन हो गया। अगर ये क्लोज नहीं होगा तो ये आपको पीछे नहीं जाने देगा, क्योंकि ये डायलॉग बॉक्स है। डायलॉग बॉक्स का बिहेवियर यही होता है कि या तो उसका काम खत्म करो या तो उसको कैंसिल करो। ठीक है ना? तो इसका काम तो खत्म भी नहीं हो रहा और हम इसको कैंसिल भी नहीं कर पा रहे। तो अब आपके पास 2 तरीके हैं। पहला तरीका क्या है? गुड, ठीक। तो एक काम आप समझिए, पहला काम यह है कि अभी आप देखिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन हाईलाइट हो रहा है। ओपन। ठीक, तो ओपन हाईलाइट हो रहा है, तो एक ऑप्शन से दूसरे ऑप्शन पे जाने के लिए, एक ऑप्शन से जाने के लिए किसके अंदर? डायलॉग बॉक्स के अंदर। अगर कोई डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है उसमें एक ऑप्शन आपका हाईलाइटेड होगा, वो सिलेक्टेड होगा। तो अगर आपको एक ऑप्शन से दूसरे ऑप्शन पर जाना है देन आप टैब बटन का इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए अभी हम कहाँ आ गए? कैंसिल पे आ गए। और अब हम क्या करेंगे? एंटर। ठीक, तो 2 बटन आपके कीबोर्ड में ऐसे हैं जिनका यूज़ अलग अलग जगह पर अलग अलग हो जाता है। ठीक, जैसे अगर हम टाइपिंग वर्क में होते हैं तो 0.5 हम कर्सर को फॉरवर्ड कराते हैं, टैब से आगे भेजते हैं, और एंटर से क्या करते हैं? पैराग्राफ चेंज करते हैं। ठीक, लेकिन यही एंटर जब डायलॉग बॉक्स में होता है तो क्या होता है? ये ऑप्शन को ओके या कैंसिल, ठीक है ना, करने का काम करते हैं। और टैब का इस्तेमाल क्या होता है? एक ऑप्शन से दूसरे ऑप्शन पे जाने के लिए करते हैं। ठीक, एक ऑप्शन से दूसरे ऑप्शन पे। लेकिन अगर हमको दूसरे ऑप्शन से पहले ऑप्शन पर जाना है, दूसरे ऑप्शन से पहले ऑप्शन पे, यानी कि अभी हम कहाँ हैं? ठीक, और हमको ओपन पर जाना है, तो टैब लगा के हम जा तो सकते हैं पर ये पूरा घूमेगा। अभी देखना, यहां पहुंचा, फिर पता नहीं कहां पहुंचा, नहीं, यहां पे डॉक्यूमेंट के पास पहुंचा, अभी यहां पे फाइल नेम के पास पहुंचा, यहां पे पहुंचा, यहां ओपन के पास पहुंचा, कैंसिल के पास पहुंचा। तो ये पूरा एक बार राउंड मारा। ठीक, जबकि कैंसिल पर आने से पहले वो कहां से होके गया है? ओपन से, और हमको वापस ओपन पर आना है। ठीक, तो टैब से तो पूरा घूम के जाएंगे। तो अगला कमांड है शिफ्ट प्लस टैब। शिफ्ट प्लस टैब, तो क्या किए? वापिस आ गए। जैसे हम टैब से जैसे जा रहे थे, शिफ्ट टैब से वापिस होंगे। जैसे जैसे स्टेप हम फॉरवर्ड हुए थे वैसे वैसे स्टेप, टैब का स्टेप बैकवर्ड होंगे। किससे होंगे? शिफ्ट प्लस टैब। तो टैब से आगे जाना और शिफ्ट प्लस टैब से पीछे आना। क्लियर हो गया? समझ आ गया? और एंटर से क्या होगा? ये काम हो जाएगा आपका। ठीक है, मतलब अगर ओपन करते हैं, कोई फाइल को सिलेक्ट करते हैं तो फिर ये ओपन हो जाएगा। अब आप कहोगे कि हम यहाँ फाइल को सेलेक्ट कैसे करें, है ना? हमारा लोकेशन कहाँ पे है, तो हम फिर से एक बार टैब लगाते हैं, टैब टैब टैब, सॉरी, टैब टैब,
ठीक है, ये देखिए हम यहाँ पहुँच गए थे, यहाँ पे नहीं, ये लोकेशन है ना, गड़बड़ हो गई। ये आ गया, ठीक। अभी कहाँ पे डॉक्यूमेंट पे है, एरो की, ठीक है। डेस्कटॉप पे पहुंचे, एंटर लगाया तो डेस्कटॉप पे आ गए। उसके बाद अगेन एक टैब, अब यहाँ पे लाइब्रेरी पे आ गए। अब देखिए जो फाइल आपकी होगी, और इसको हम लोग, ओपन तो ऑलरेडी एक्टिवेट है, एंटर लगा दें, हो गया ओपन। समझ आया? तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कहाँ पर, किस ऑप्शन पर हम हैं, कहाँ एरो की का इस्तेमाल करना और कहाँ एंटर का इस्तेमाल करना, कहाँ टैब का इस्तेमाल करना। ठीक हो गया? ओके, तो टैब समझ में आ गया। डायलॉग बॉक्स में टैब का क्या इस्तेमाल है। अब फिर से इसी डायलॉग बॉक्स को हम ओपन करते हैं। सॉरी, तो सेव है ऑलरेडी, हम ओपन करते हैं। अब क्या है, ये गलती से खुल गया। सबसे आसान तरीका कि अगर प्रोग्राम के अंदर कोई डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है तो उसे कैंसिल करने के लिए हम एस्केप बटन का इस्तेमाल करेंगे। किस बटन का इस्तेमाल करेंगे? ठीक, समझ आ गया? कोई दिक्कत यहां तक नहीं? एस्केप क्लियर हो गया। डायलॉग बॉक्स में टैब का, एरो का और एंटर का क्या रोल होगा, ये क्लियर हो गया। ठीक। टाइपिंग वर्क में टैब का क्या वर्क होगा? 0.5 फॉरवर्ड। ठीक। एंटर का क्या वर्क होगा? एक लाइन को ब्रेक करेंगे। डायलॉग बॉक्स में इसका रोल बदल जाता है, क्या रोल बन जाता है? ओके या कैंसिल। ठीक हो गया? ओके। कैप्स लॉक पता है? सारे कैरेक्टर बड़े में। शिफ्ट पता है? ठीक। उसके बाद कंट्रोल पता है? विंडो लोगों की स्टार्ट बटन को ऑन करते हैं। गुड। अच्छा, आल्ट पता है? पिछले क्लास में बताया था। अब देखिए एक और तरीका। ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि हमको एस्केप भूल गए, हम टैब भूल गए, दोनों चीज़ों को हम भूल चुके हैं। तो हमने क्या प्रेस किया? आल्ट। तो जैसे हम यहाँ आल्ट प्रेस करें तो सी के नीचे लाइन नहीं आ रही है, नहीं आ रही है ना? तो एक मिनट, आई थिंक ऑल्ट सी अगर कर देते हैं हम लोग, ऑल्ट ई, नो, ऑल्ट एन, नो, नहीं, ऑल्ट ओ से ही देखिए, ओ के नीचे लाइन आ रहा ना, तो ऑल्ट प्लस ओ करेंगे तो ओपन हो जाएगा। नहीं समझे? जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ हैं, नो, एक मिनट, ठीक है। अभी ओ के नीचे कोई लाइन नहीं आ रही है, ऑल्ट प्लस करेंगे तो ओ के नीचे लाइन आ गई, तो ऑल्ट प्लस ओ करेंगे तो फाइल ओपन हो जाएगी, जो भी फाइल आपकी सिलेक्टेड है। तो या तो एंटर लगाओ सेलेक्ट करके फाइल को, या फिर ऑल्ट प्लस ओ कर दो। जिसके नीचे लाइन आ गया, ऑल्ट के साथ वो बटन प्रेस करो। ठीक है। वैसे भी ऑल्ट का इस्तेमाल आपको पिछले वीडियो में बताया गया है। बताया गया था? ठीक। हाँ बिल्कुल, टैब में और कमांड में आपका आ जाएगा सबका शॉर्टकट। हाँ, भूल जाए तो आप ऑल्ट का इस्तेमाल करेंगे। तो क्लियर हो गया है, स्पेस क्लियर हो गया है। ये क्या है? ऑप्शन की। हाँ, इसमें क्या होता है कि जो माउस का राइट क्लिक, ठीक है, क्या है, अब इस पर क्या क्या ऑप्शन हो सकता है? कट, कॉपी, पैराग्राफ, बुलेट, है ना? यही चीज़ आपके यहाँ से एप्लीकेशन की से
समझ आया? और उसके बाद एरो की से आप इसको कट कर सकते हो गया कट। अभी नहीं आएगा क्योंकि कोई टेक्स्ट होना चाहिए, ठीक है। और कंट्रोल भी से पेस्ट कर दिया। समझ आया? चलिए, तो ये क्लियर हो गया है, कंट्रोल क्लियर हो गया है। अच्छा, कंट्रोल का कोई यूज़ नहीं है अपना। कंट्रोल का यूज़ ऑलवेज क्या होता है? शॉर्टकट के लिए होता है, शॉर्टकट बनाने के लिए होता है। 4 एरो क्लियर हो गए हैं, शिफ्ट क्लियर हो गया है। एक है हमारा फंक्शन, ठीक है। तो फंक्शन की जैसी प्रेस करेंगे और हम यहाँ से कहेंगे F12, नो सेव एज का क्या शॉर्टकट है? Alt + F12 भी होना चाहिए, सॉरी। नहीं, यहाँ पे नहीं दे रहा है। नहीं, ये देखिए हेल्प के लिए आपका शॉर्टकट है। क्या शॉर्टकट है? कंट्रोल फंक्शन प्लस F1, फंक्शन प्लस F1। तो ये यहाँ से भी कुछ शॉर्टकट्स बनते हैं फंक्शन की से, ठीक है ना। जैसे अगर आप पेंट प्रोग्राम में थे तो वहाँ पे F12 से सेव एज था, यहाँ पर सेव एज नहीं हो रहा है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, तो ये नहीं कर पा रहा है। कोई बात नहीं। तो फंक्शन की समझ में आ गया, F1 से F12 तक, F1 से F12। इसके बाद होम और एंड, ये 2 बटन भी आप लोग बहुत अच्छे से किए हैं। कर्सर को उस लाइन के आगे ले जाना और उस लाइन के पीछे ले आना, ठीक। इसके बाद एक बटन है डिलीट, ठीक। डिलीट का क्या इस्तेमाल है? सेलेक्ट करके डिलीट तो कर सकते हैं। सपोज करिए कि आप यहाँ हैं, ठीक, और एरो को हटाना है। किसको हटाना है? एरो को, ठीक है। तो अभी आप क्या करोगे इसको हटाने के लिए? बताइए तो, कोई बताइए तो क्या करें? सेलेक्ट करेंगे तो हम यहाँ पे कहते हैं शिफ्ट कंट्रोल और एक एरो से हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ से इसको डिलीट कर लेंगे। ठीक हो गया? पहला चीज़ तो ये हुआ। दूसरा कि हम कर्सर को यहाँ ले आएं और यहाँ से बैक लगा दें। दूसरा ये हो गया, ठीक। तीसरा काम क्या है कि अगर हमारा कर्सर यहाँ है तो यहीं से हम डिलीट बटन प्रेस करेंगे। समझ आया? मतलब कि डिलीट यहाँ पे क्या काम करता है, बैक स्पेस क्या काम करता है, कर्सर के पीछे के स्पेस को रिमूव करता है। चाहे वो एंटर हो, चाहे वो टैब हो, चाहे वो कैरेक्टर स्पेस हो, ठीक है, या नॉर्मल स्पेस हो। कर्सर के पीछे। डिलीट बटन से क्या होगा? कर्सर के आगे। समझ में आ गया? तो या तो कर्सर यहाँ है तो हम बैक लगाएंगे, बैक स्पेस। लेकिन अगर कर्सर यहाँ है और हमको एरो को ही हटाना है तो फिर हम क्या करेंगे, यहाँ लेके आएंगे और तब बैक लगाएंगे, नहीं ना, डिलीट बटन का इस्तेमाल। समझ में आ गया? डिलीट क्लियर हो गया? ओके। इसके बाद एक बटन और है, ध्यान रखिएगा आप लोग। एक बटन होता है आपका इंसर्ट। ये आप बराबर गलती करिएगा और याद रखिएगा कि कभी भी जब इंटरव्यू में आप जाइएगा किसी इंटरव्यू में तो क्या करेगा कि ये इंसर्ट बटन ऑन कर देगा। ठीक। अब आप लिखिए क्या हो रहा है। नहीं, एक ही चीज़ नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ पर थे हम, ठीक, इंसर्ट बटन ऑन है और उसके बाद हमको लिखना है
ठीक, देख रहे हैं आप। तो इंसर्ट बटन से होता क्या है कि आपका कर्सर फिक्स हो जाता है। समझ में आ रही बात? तो जब कर्सर आगे नहीं बढ़ेगा तो क्या होगा, वो पीछे वाली चीज़ें आती जाएंगी और उसके जगह पे वो रिप्लेस होता चला जाएगा। तो ये कभी कभी गलती से आपका इंसर्ट बटन ऑन हो जाता है, आपकी गलती से हो जाता है। ठीक है, तो क्या करना है, अगर ऐसा कभी भी दिखाई दे कि अरे मेरा जो लिखे हैं वही हट रहा है, इसका मतलब आपने इंसर्ट बटन को ऑन करके कर्सर को लॉक कर दिया है। ठीक, तो आपको क्या करना है, इंसर्ट को हटा देना है। अब अगर आप कुछ लिखोगे तो कर्सर फॉरवर्ड हो रहा है। उस टाइम क्या हुआ था, कर्सर लॉक हो गया था। देखिए इंसर्ट, अब देखिए समझ में आ रहा है, क्लियर होगी कहानी। तो कभी भी अगर ये गलती हो तो आपको समझ जाना है कि आपने अपना इंसर्ट बटन को ऑन कर दिया है, आप इसको ऑफ करिए। क्लियर हो गया। अब एक लास्ट और फाइनल, आप जैसे मोबाइल में स्क्रीनशॉट लेते हो ना, लेते हो कि नहीं लेते हो, उसी तरीके से यहाँ पर देखिए प्रिंट स्क्रीन एक बटन है। ठीक है, हम क्या करते हैं, प्रिंट स्क्रीन पे क्लिक करते हैं और जो हमने स्क्रीनशॉट लिया है उसको हम पेस्ट कर देते हैं। दैट्स इट। समझ आया? यही था ना? समझे कि नहीं समझे? फिर से बताएं। मान लो इसका हमको स्क्रीनशॉट लेना है, तो हमारे पास कीबोर्ड में एक बटन है जिसका नाम है प्रिंट स्क्रीन। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो क्या होगा, इस पूरे जो स्क्रीन दिख रही है, जो दिख रही है, याद रखिएगा, जो लास्ट टाइम आपको दिख रही है उसका स्क्रीन शॉट कॉपी होगा। उसके बाद आप किसी भी प्रोग्राम में, चाहे वर्डपैड में हो चाहे पेंट प्रोग्राम में हो, आप उसको जा करके पेस्ट कर सकते हो। दैट्स इट। समझ आ गया? यही था ना? क्लियर हो गई कहानी? चलिए, तो अब बताइए आप लोग कि पूरा का पूरा कीबोर्ड हमारा कंप्लीट या कहीं दिक्कत है? हाँ, तो बताए तो माउस का राइट क्लिक में जो ऑप्शन मिलेगा वो यहाँ पे मिलेगा। ये तो इसके लिए ऑप्शन है, ये आपको कीबोर्ड में नहीं मिलेगा। यहाँ के लिए ऑप्शन है कि क्या क्या सेट करना है। ठीक है, स्क्रॉल लॉक है, पेज अप है, पेज डाउन है। ये चीज़ें जो हैं आपको, पेज अप और पेज डाउन शॉर्टकट के लिए होता है। हाँ, मोस्टली डाउन डाउन डाउन, अप अप अप। ये एक्चुअली किसको अप एंड डाउन कर रहे हैं ये देखिएगा। नहीं, ये स्क्रॉल बार, डाउन डाउन अप अप। समझ आया? जो आप कर्सर से ऊपर नीचे लाते हो ना, तो यही अप एंड डाउन। हाँ, अगर स्क्रॉल लॉक कर देते हो नहीं होगा, होगा होगा होगा। कई कई फंक्शन है, बहरहाल ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं। जो इंपॉर्टेंट था वो सब आपका कंप्लीट हो गया। ठीक, अब एक चीज़ और हम आपको यहाँ पे बताते हैं, वो क्या है, वो है टैब की सेटिंग। ठीक, अभी तक जो आपने किया था वो नॉर्मल टैब का इस्तेमाल किया था। ठीक, अब अगर सपोज करिए कि यहाँ पे हम कुछ ऑप्शन बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं? नेम, ठीक, टैब लगा दिया, क्लास, रोल नंबर, जहाँ भी नंबर लिखेंगे वहाँ पे उसको लगाना है, जेंडर, ध्यान दो अभी। ठीक, ये लिख दिया, एंटर लगा दिया। अब यहाँ पे नाम लिखते हैं, अंकिता, कुमारी। अब यहाँ पे पता चला कि ये तो टैब और आगे जाएगा, तो और लगा दिया। ठीक, अभी देखिए क्या हो रहा है, स्क्रॉल लॉक आपका ऑन हो गया, इंसर्ट बटन ऑन हो गया। नहीं, भाग गया था ना। क्लास 10th मान लो, रोल नंबर 2,
जेंडर फीमेल, ठीक हो गया ना। उसके बाद हम लिख देते हैं दीपाली, ये भी क्लास 10th, रोल नंबर 3 फीमेल। उसके बाद हम लिख देते हैं रोल नंबर 10 क्लास 10th, उसके बाद तमन्ना, अब बोलिए, अब तो हम यहाँ भाग गए। इसका मतलब क्या होगा कि अब हमको 1 लाइन 2 लाइन 3 लाइन और उसके बाद ये चारों लाइन को टैब लगाना पड़ेगा, तब ना जगह बनेगा। अगर यही तमन्ना 10वें लाइन पर आती, अभी तो तीसरे चौथे लाइन पर आ गई ना, अगर 10वें लाइन पर आती तो फिर क्या करना पड़ता, 10 लाइन को टैब लगाना पड़ता, और अगर गलती से 20वें लाइन पर आ जाती तो, ठीक समझ में आया। तो ऐसे केसेस में जब अगर छोटी चीज़ें होती हैं तो वैसे भी नॉर्मल भी आप याद रखिएगा, आप नॉर्मल टैब का इस्तेमाल नहीं करेंगे जो अभी आपने किया है। इसके लिए हम टैब की सेटिंग का इस्तेमाल करेंगे। किसका इस्तेमाल करेंगे? सेटिंग का इस्तेमाल करेंगे। अब टैब की सेटिंग कैसे होगी? सबसे पहले तो आप अपना टैब डिसाइड करिए कि कितने टैब होंगे। तो मेरे टैब एक तो ये 0 है, एक टैब यहाँ, 2 टैब यहाँ और एक तीसरा टैब। ठीक हो गया? क्लियर है ना? चलिए तो हम एक काम करते हैं, सिंपल सा काम है, बहुत भारी काम नहीं है, इसको हम रहने देते हैं। यहाँ लगा, एंटर लगा दिया यहाँ पे। अब पहला टैब हमने लगा दिया यहाँ, रूलर पे जाना है और क्लिक कर देना है, ठीक। दूसरा टैब हमने लगा दिया यहाँ, तीसरा टैब लगा दिया हमने यहाँ, दैट्स इट। अब यही काम हम यहाँ आते हैं और ये टैब का ऑप्शन है। आप देखिए यहाँ पे 1.5, 2.5, 3.5 और यहाँ कहते हैं 4.5 और कहते हैं सेट, ओके। तो देखिए 4.5 पे आ गया। तो जो आपने यहाँ पे क्लिक करके किया है वही काम आप यहाँ से भी ऐड करके कर सकते हैं, ठीक है। और अगर हम कहते हैं 4.5 को क्या कर दो, क्लियर कर दो, ओके, हट गया। फिर से एक बार करते हैं टैब 4.5 सेट, ओके। अब यहाँ से अगर हटाना है तो सिंपल इसको पकड़ो और ऊपर ले जाओ, ख़त्म। क्लिक करोगे ऐड हो जाएगा, पकड़ के ऊपर ले जाओगे ख़त्म हो जाएगा। पर ये तो माउस के जरिए होगा ना, लेकिन अगर माउस नहीं है तो फिर क्या करेंगे, वहाँ उस ऑप्शन पे जाना है पहले। तो हम अल्ट प्रेस करेंगे, HPG आ गए यहाँ पे, उसके बाद अल्ट के साथ T, नहीं आ गए यहाँ पे, उसके बाद कहते हैं 4.5, उसके बाद अल्ट के साथ S और ओके यानी एंटर, हो गया 4.5 पे। नहीं समझ में आया चंदन? क्लियर करते हैं इसको, Alt H, ऐसे समझ में आ रहा है। उसके बाद कहाँ जाएंगे, PG, उसके बाद टैब के नीचे T के नीचे लगा हुआ है एरो, या फिर ओके पे है तो हम बैक हो जाएंगे, शिफ्ट टैब, नहीं तो ऑल्ट के साथ ही टी कर लेते हैं। एरो किसी नीचे आ गए, 4.5 को सेलेक्ट कर लिया और अब इसको क्लियर करना है तो ऑल्ट के साथ ई या फिर टैब आगे चले जाएंगे। सेट पे है ना, तो अगला तो क्लियर आगे है तो टैब के साथ जाएंगे या फिर ऑल्ट के साथ ई कर देंगे तो ये क्लियर हो जाएगा। और इसको हटाना है अब तो क्या, कैसे हटाएंगे, ये बॉक्स को हटाना है, एंटर, स्कैप बटन, समझ आ गया। अब यहां पर वही काम करते हैं जो ऊपर किए थे। सबसे पहले नेम,
उसके बाद क्लास, उसके बाद रोल नंबर, जेंडर। ठीक, ओके। अब इसी चीज़ को हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ से, इतना लिखने से अच्छा है। ठीक है ना। अब एंटर लगाते हैं और अब हम क्या करेंगे, तमन्ना परवीन। ठीक, अभी तो टैब आ रहा है यहाँ पे, अब ये भाग गए ना, ये तो 4 पे जाने लगा। अब हम क्या करेंगे, सिंपल काम, सेलेक्ट करेंगे यहां से यहां तक को। ये टैब दिख रहा है ऊपर, इसको तो पहले हटा देते हैं। एक को मूव करेंगे, कितने को मूव करेंगे, एक को मूव करेंगे, तो बाकी सारे, एक मिनट, जस्ट अ मिनट, यहाँ पे एक स्पेस लगा हुआ है क्या, ठीक है। एक को अगर हम मूव करते हैं, दूसरे को मूव करते हैं, तीसरे को मूव करते हैं, तो देखिए एक साथ वो सारे मूव हो गए कि नहीं हो गए। तो तमन्ना परवीन के बाद जगह बन गया। अगर ये 10वीं लाइन पर भी रहता तो 10 लाइन एक साथ खिसक जाता। नहीं समझ आया। अभी सब में टैब मारना पड़ता ना इसमें, लेकिन इसमें हमने क्या किया, सिर्फ टैब को मूव कराया, ये इसका स्टॉप बना दिया। इस स्टॉप को जहां हम मूव कराएंगे, जैसे अगर लगता है कि इसमें और इसमें बहुत ज़्यादा गैप बन गया है, इसमें और इसमें गैप है, इसमें और इसमें गैप नहीं है, अगर ऐसा कोई सेटिंग करनी चाह रहे हैं तो आप इजी एक को आराम से एक को मूव करेंगे तो पूरा का पूरा टैब एक साथ मूव कर जाएगा। क्लियर हुआ। अब तमन्ना परवीन हो गया, उसके बाद 10th, रोल नंबर 5। ठीक, अब अगर फिर से लिखते हैं, नहीं अगला लिखते हैं जाजुल अहमद। ठीक, 10th, रोल नंबर 6, मेल। ठीक, टेंथ, रोल नंबर 7। ठीक, उसके बाद 10th, रोल नंबर 8। ठीक, अब आते हैं चंदन कुमार ठाकुर, ये भी चल जाएगा। 10th, मेल। अब आते हैं रवि रंजन कुमार, ठीक है। अब देखिए कितना जगह बच गया, बहुत कम बच गया ना। ऐसा लग रहा है कि साथ में चिपका हुआ है। अब हमको क्या करना पड़ेगा, अब यहाँ अगर नहीं ये सेटिंग किए होते तो सब में टैब लगाना पड़ता। तो अभी हम क्या करेंगे, पूरे को सेलेक्ट किया और सिंपल टैब को खिसका दिया, ये यहाँ आ जाओ, ये यहाँ आ जाओ और ये यहाँ आ जाओ। दैट्स इट। समझ आया। तो आप कभी भी अगर ऐसे टैब की सेटिंग है, 5 लाइन 4 लाइन अगर आप लिख रहे हो, तो आप नॉर्मल टैब का इस्तेमाल नहीं करोगे, आप टैब की सेटिंग का इस्तेमाल करोगे। समझ आ गया। क्यों करोगे, ये क्लियर हो गया। नहीं तो आपका जो टैब जो है वो कभी भी फंस जाएगा, फिर आपको पूरे में टैब लगाना पड़ेगा। तो यहाँ तक कहानी क्लियर हो गई। ठीक, तो इसके अलावा ये वाला तो हम बता चुके हैं ना आप लोगों को कि पैराग्राफ में स्पेस ऐड करते हैं। ठीक है, एक चीज़ और है, क्या है, सेलेक्ट किया और यहाँ से हम इसको
नंबर या बुलेट दे सकते हैं। देखिए यहाँ सब बुलेट दे दिया, समझ आया? तो हर पैराग्राफ के आगे, किसके आगे? पैराग्राफ की पहली लाइन में, याद रखिएगा। जैसे हम यहाँ पे लिख रहे हैं ठीक, तो 3 लाइन का एक पैराग्राफ, ठीक। उसके बाद 2 लाइन का एक पैराग्राफ, एंटर मतलब 1 लाइन का पैराग्राफ, और 1 लाइन का एक पैराग्राफ, ठीक। अब हमने क्या किया, इसको सेलेक्ट किया और हम कहते हैं, तो आप देखिए किस में आया, पैराग्राफ के पहले लाइन में, किस में आया, पैराग्राफ के, और इसमें भी पैराग्राफ के पहले लाइन में। तो बुलेट कहाँ आएगा, क्लियर हो गया? पहले लाइन में। तो इसमें तो एक ही लाइन था इसलिए यहाँ आ गया। तो बुलेट को कैसे यूज करना है ये क्लियर हो गई कहानी, समझ आया कि नहीं आया? ओके अच्छा, अभी इसमें सपोज करो कि आप बुलेट दे रहे हो, ठीक है ना? तो यहाँ फॉन्ट का साइज कितना है? 40। अब आप क्या करते हो कि इसको कर देते हो या अभी हम इस बुलेट को बंद कर दे रहे हैं, ठीक। यहाँ पे एंटर लगाया और यहाँ पे हमने साइज बड़ा कर दिया और यहाँ पे कुछ लिख दिया, ठीक, ओके। और सेलेक्ट किया और बुलेट दे दिया। तो अभी ये जस्ट अ मिनट, हमने कहा 10 और इसका साइज हम कह देंगे, पहले इसको ख़त्म कर देते हैं और ये इसकी साइज़ जो हम बना देते हैं वो बना देते हैं 16, ठीक। अब सेलेक्ट करते हैं और बुलेट दे देते हैं, अभी भी वही आ रहा है, नहीं। अच्छा, इसके ऊपर इन लोगों ने गलती की है तो मैं आपको बताऊंगा और बाद में हम इसका साइज़ को कम कर दे रहे हैं। देखिए गलती कहाँ हुई है आप लोगों ने, खास करके अभी आप लोगों का प्रोजेक्ट का रिव्यू होगा तो देख रहे हैं। अभी आप अगर 10 भी कर दे रहे हैं, 10 में वापस नॉर्मल हो गया। चलिए बहरहाल बुलेट समझ में आ गया आप लोगों को, ठीक। पैराग्राफ के स्पेसिंग भी क्लियर है, ठीक। यहाँ से हम साइज को जानते हैं, फॉन्ट फेस को जानते हैं, बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन को जानते हैं, सुपर स्क्रिप्ट और सब स्क्रिप्ट को जानते हैं, यहाँ से कट कॉपी पेस्ट को जानते हैं, ठीक है ना। तो अगर आप इतना काम जानते हैं कीबोर्ड के साथ साथ, तो आप एक नॉर्मल एप्लीकेशन, एक नॉर्मल डॉक्यूमेंट, रिज्यूमे, इस तरह की चीज़ों को आसानी से बना सकते हैं। और आपको पता है कि कभी काम स्टार्ट करेंगे तो हम कौन सा काम सबसे पहले करेंगे? पेज सेटअप का काम करेंगे। क्लियर हो गया है, समझ आ गया, ठीक। तो आज यहीं तक रखते हैं। कीबोर्ड को एक बार आप लोग, कीबोर्ड का नोट्स आप लोग जरूर बना लीजिएगा, ठीक है। सारे बटन जो पुराने आपको बताए गए हैं आज भी बताए गए हैं, अभी रफ में कर लो, ठीक है।